Hello everyone, welcome to Themis's Law Clinic, the Lash webinar series. My name is Ipadhera and I'm the COO of the Lash. Hello everyone, my name is Mehak Asfar and I'm the CRO of the Lash. Today we are here to discuss the legal rights which are available to children here in Pakistan. So after the independence in 1947, Pakistan developed in various areas, but the area regarding to the children rights is still something which is of concern. So to talk about the legal rights available to the children, we would like to warmly welcome Ms. Khushbakh Shah Jilani to join us this evening. Ms. Khushbakh Shah Jilani is a practicing lawyer in Karachi and co-founder of Adal aur Sehat Project. Adal aur Sehat Project is a health and legal awareness podcast. She is also a strong advocate of children's and women's rights in Pakistan. Hello, Ms. Khushbakh, how are you today? Thank you, Irfad and Mehak for inviting me to your Dalash web series. Right. Now, Ms. Khushbakh, to start off, I would like to start off with our constitution. And my first question is in reference to the constitution of Pakistan. And I'd like to ask which are the articles that protect the rights of children in Pakistan? सो इफ अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से जब मैं बात करूंगी तो एक स्केलेटन मौजूद है और एक होलिस्टिकली अगर मैं आपको बताऊं तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन बच्चों के एजुकेशन राइट्स पे कवर कर रही है, एजुकेशन हमारी टॉर्चर और अब्यूज के खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ इन राइट्स को भी कवर कर रही है और जो है इक्वालिटी के हवाले से बात कर रही है हमारी कॉन्स्टिट्यूशन. द कॉन्स्टिट्यूशन ऑल्सो टॉकिंग अबाउट द डिग्निटी ऑफ द चाइल्ड एज वेल. So there are several sections which I would like to highlight, and which is Article 11, जो है वो child labour के हवाले से बात करता है कि 14 साल से कम उम्र के बच्चों को जो है आप उनसे आप काम नहीं ले सकते हो. And then we have Article 25A which talks about the right to education. Then we have Article 25 that talks about prohibition of discrimination and equality. And we also have several other articles जो कि इस हवाले से बात करते हैं कि hazardous situation में आप बच्चों से काम नहीं करवा सकते हो और basically so this is what the constitution entails when we talk about the rights of child. And of course इसके अलावा जो भी इतनी constitution के articles से ही inspired जो हमारे acts मौजूद हैं different different provinces में उसके हवाले से हम तफसील से बात करेंगे and we'll see what rights more rights are available to children under several other acts which are in place. Okay, now we'd move on to the next question. The next question I would like to ask you is on the topic of child abuse, which is a big concern in the society today. So child abuse can be physical or emotional in nature. So what are the laws that protect the children against such abuse in Pakistan? So basically, जो हमारे पास main कानून मौजूद है वो है सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट 2011, जिसके अंदर जो है ऑफकोर्स वो अब्यूज को प्रिवेंट करने के लिए ही बनाया गया है. बट देन अगेन उसके अंदर एक चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी होना जरूरी है जो कि हमारे पास इनमें मौजूद है. एंड देन उस चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी के डिफरेंट फंक्शंस हैं जिसके हवाले से मैं बात करूंगी आगे चल के. लेकिन चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी की जिम्मेदारी सबसे बड़ी ये है कि उनको जो है चाइल्ड प्रोटेक्शन इंस्टीट्यूशंस क्रिएट करने हैं इन द प्रोविंस. एंड ऑल्सो वंस दे हैव क्रिएटेड इंस्टीट्यूशन दे नीड टू ऑल्सो अपॉइंट चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर्स जो कि जिस तरह का भी जिस किस्म का भी अब्यूज एज डिफाइंड इन द एक्ट. एक्ट में अब्यूज जो है वो ड्रग अब्यूज भी आ जाता है उसमें और ये जो जबरदस्ती जो है उनको बेगिंग करवाते हैं बच्चों को ये भी आ जाता है उसके अंदर. एंड डिफरेंट काइंड ऑफ अब्यूज जिसकी डेफिनेशन में फिर थोड़ी बाद में जाऊंगी. बट सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी का ही प्राइमरी मकसद है कि वो जो है बच्चों को अब्यूज से बचाए. ठीक है. नाउ हैविंग सेड दैट अब मैं सिंध के हवाले से ही बात करूंगी क्योंकि मुझे सिंध के कानूनी से ज्यादा रागबत है. तो मुझे इसके बारे में ये कहना था कि इवन दो वी हैव एन एक्ट व्हिच गिव्स प्रोटेक्शन टू चिल्ड्रन अगेंस्ट अब्यूज
बट देन अगेन यू नो हमारे यहाँ रिसेंटली एक पिटीशन फाइल हुई थी आई गेस बाय द लीगल एड सोसाइटी एंड उसमें यही था कि द अथॉरिटी इज नॉट एक्टिंग, अथॉरिटी काम नहीं कर रही अपना. सो ऑफकोर्स अब वो अपना काम नहीं कर रही है, देर आर नो चाइल्ड प्रोटेक्शन इंस्टीट्यूशन और अगर इतने कोई चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर्स नहीं है और जिसकी वजह से ही जो है बहुत ज्यादा अब्यूज के जो एपिसोड हम सुन रहे हैं इन द न्यूज ऑल्सो अनफॉर्चुनेट व्हिच इज रियली सैड टू हियर. तो ये कमिंग बैक टू द पिटीशन दैट वाज फाइल्ड, सो उसी के जवाब में एक रिपोर्ट उन्होंने सबमिट कराई थी रिसेंट चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी कि कितने जो हैं वो चाइल्ड प्रोटेक्शन इंस्टीट्यूशंस हैं पूरे सिंध में. सो अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट देर आर ओनली 3 इंस्टीट्यूशंस, एक कराची में है, एक हैदराबाद में, एक सक्कर में है. एंड उसमें भी कराची में देर आर 22 चिल्ड्रन एंड हैदराबाद में देर आर 24 चिल्ड्रन एंड सक्कर में देर आर 12 चिल्ड्रन. तो अब आप ये देखें कि हम जितना मतलब के जितने बच्चों को प्रोटेक्शन चाहिए उतना ज्यादा ये ना ही इंस्टीट्यूशन मौजूद हैं. एंड उसके अलावा ऑफ कोर्स आई डोंट नो इन 3 शहरों में भी जो थोड़े बहुत इंस्टीट्यूट हैं जिसमें इसमें थोड़े बहुत बच्चे भी हैं जिनको ये लोग प्रोटेक्शन फराहम करने की कोशिश कर रहे हैं, आई डोंट नो कि वो कैसे मैकेनिज्म उनका पूरा है, क्या वो सही से उनको जो भी उनके फंक्शन है ऑफ द अथॉरिटी ऑफ द इंस्टीट्यूशन वो उनको सही से दे रहे हैं नहीं दे रहे. सो वी डोंट रियली नो एनीथिंग अबाउट दैट. सो ये एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है. एंड एट द सेम टाइम आई वुड ऑल्सो लाइक टू टॉक अबाउट के they have but they also submitted in the report something which was hopeful to hear also and something which is good ke ek quarantine mein bhi wo child protection institution by 2021 create karenge and also that will also accommodate 300 children. So ye kism ki baat to ho rahi hai in the government but then again let's see what happens really. ठीक है अच्छा. ऑल्सो आई वुड लाइक टू अंडर द एक्ट जो अथॉरिटी जो चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी है उसके बहुत सारे फंक्शन है. सो आई वुड लाइक टू एम्फसाइज अ लिटिल ऑन सेक्शन 10 ऑफ द एक्ट जो कि 18 कॉम्प्रिहेंसिव फंक्शंस देती है जो कि बात करते हैं कि किस किस्म की प्रोटेक्शन जो है वो बच्चों को देंगे. ठीक है अब इसमें मुझे बहुत अच्छी एक बात ये लगी थी इफ्फत एंड महक के they spoke very strongly about social reintegration of the child and reformatory services ke hawale se bahut zyada baat ki thi, rehabilitation ke hawale se bahut zyada baat ki thi. Kuch log jo hain wo drug abuse mein bahut zyada mulawwiz ho jate hain bacche aur kuch log jo hain some children don't have parents or guardians to unke liye bhi jo hai bahut zyada they have mechanisms inside the child protection institutions jiske through wo ye tamam cheeze faraham kar sakte hain, ye tamam ki zimmedariyan hain jo ki wo fulfill nahi kar rahe, which is very very sad to hear. But again you know main thoda itna administrative side pe nahi ja rahi child protection authority ke hawale se, but then again you know in authorities ka koi proper budget bhi allocate nahi karti government. So आप देखें कि हर साल बजट में भी ये इतना चिल्ड्रन राइट्स के हवाले से या फिर ये तमाम जो एक्ट्स मौजूद हैं उस हवाले से जो है इतना ज्यादा वो गवर्नमेंट इज नॉट गिविंग दैट मच इम्पोर्टेंस. सो दैट इज समथिंग आल्सो व्हिच शुड बी टेकन इनटू अकाउंट कि उनको फंड्स नहीं दिए जाते तो फंड सेटअप नहीं होते तो अथॉरिटी अपना काम नहीं कर रही है तो प्रोटेक्शन इंस्टीट्यूशंस नहीं बन रहे तो देयर आर नो चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर्स. तो हम किसके पास जाकर जो है इस हवाले से बात करेंगे कि इफ वी विटनेस सम काइंड ऑफ एन अब्यूज सो व्हाट विल वी डू. ठीक है इसके अलावा मैं थोड़ा सा और एम्फसाइज करूंगी अब्यूज के प्रोविजन के हवाले से. एंड so Pakistan is also a part of has also ratified the UN convention on the rights of child and usko implement karne ke liye jo hai yahan par national commission on the rights of child maujood hai jisne bahut zyada schemes jo hai wo launch ki hain, bahut zyada programs launch ki hain jaake jo hai wo bachchon ko kisi tarah se protected rakh sake. theek hai but then again the national commission is working on a federal level, but in Sindh also there are several programs jo ke
उन्होंने इस हवाले से स्टार्ट किए हैं, बट उनकी जो प्रोग्रेस है उस हवाले से मैं इतना कुछ नहीं कह सकती हूँ. बट गिवन द सिचुएशन ऑल्सो एंड ऑल्सो यू सी इन द मीडिया के देर इज नॉट अ लॉट ऑफ प्रोटेक्शन गिवन टू चिल्ड्रन. बट जो UN कन्वेंशन है दैट इज अ वेरी कॉम्प्रिहेंसिव लॉ एंड आई थिंक व्हेन आई वाज रीडिंग इट ऑल्सो तो इट वॉज अ वेरी ब्यूटिफुल लॉ बिकॉज यू नो इट टॉक्स अबाउट a child's protection of freedom of thought and conscience or uski sensitivity, uski psychological development, and it also talks about differently abled children, unke rights aur state kis tarah protect kar sakta hai about the UN convention jo bhi isme tamam rights hain logon ko dene ke liye unke paas hai. Yes, but there is no proper implementation, adequate protection, but laws are there. That is something which is hopeful, and that is something that I would also like to emphasize on. And ek aur mujhe jo hai baat karni thi aapke regarding the convention also talks about adoption procedure, and it also talks about ki कुछ बच्चे जिनके जो ऑर्फन्स हैं, कुछ बच्चे जिनके पास इतना दे डोंट हैव गार्डियंस, दे डोंट हैव पेरेंट्स, दे डोंट हैव समबडी टू लुक आफ्टर देम, और काफी इस तरह से हमने इंसिडेंट्स देखे हैं एंड दैट इज वेरी सैड. सो इट आल्सो टॉक्स अबाउट कि स्टेट को कुछ इस तरह का अडॉप्शन मैकेनिज्म्स होने चाहिए एंड इस तरह जो है सेंटर्स होने चाहिए जो कि हैं यहाँ पे, कुछ ऑपरेटिव हैं विच आर एंड सम ऑर्गेनाइजेशंस आल्सो आर वर्किंग टुवर्ड्स इट. बट या सो UN कन्वेंशन द राइट्स ऑफ चाइल्ड एंड आल्सो इफ द सिन प्रोटेक्शन सिन चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी अगर वो ही अपना काम प्रॉपरली कर लेते हैं एंड व्हाट दे आर सेइंग कि दे विल डेवलप अ होल चाइल्ड प्रोटेक्शन इंस्टीट्यूशन नाउ, अब थोड़ा सा शायद हरकत में आ जाए आफ्टर द पिटीशन दैट वाज फाइल्ड. सो फिर भी उससे भी एडिक्वेट प्रोटेक्शन मिल सकती है, दैट इज समथिंग. All right. So I think the point that you've made right now is that there are institutions, however, their funding and their regulatory bodies do not exist as of yet. And that's an area that we need to work on. That exactly. That is what I'm trying to say. But so usme, you know, it is really sad. Yeah. It is really absolutely, sad. Absolutely. Because see, children can't speak, they don't know anything, right? They can't speak for themselves right now. And it is our duty, it is the government's duty to, you know, include them when, you know, considering, when talking about rights. All right, Ms. Hushbeck, now the second question that we'd like to ask you is about corporal punishment. So first, could you explain what corporal punishment is? And are there any laws in Pakistan that protect the children against it? And if so, like if there are, so what are they? Because we see that corporal punishment is something that is really triggering and happens a lot more than we'd like to admit. Every other day there is a video on social media where we see children getting beaten up, which is extremely sad, and it would get a lot of reacts, but there won't be any legal remedies towards it. Nobody would pursue it as a case. So I would like to talk about the corporal punishment wala part right now. हाँ, so हमारे यहाँ सिंध में एक कानून मौजूद है, सिंध प्रोटेक्शन प्रोहिबिशन ऑफ कॉर्पोरल पनिशमेंट एक्ट 2016, और जिसका सेक्शन 3 कहता है कि आप बच्चे की एंड जो है आई वुड लाइक टू यू नो थोड़ा सा मैं इसकी वर्डिंग आपको बताना चाह रही हूँ जो कि इट इज The section 3 of the Sin Prohibition of Corporal Punishment Act की, जिसमें वो बात करते हैं कि आप बच्चे का right है to be shown respect for his or her personality and individuality. So जब ये act का preamble भी देखेंगे ना, जो कि prohibit करता है corporal punishment को, तो उसमें भी ये लिखा है कि under the constitution, under the article 14, बच्चे की भी under the article 14 there is a right to dignity of every person in this country. So usi se hi preamble ko lete hue unhone jab section 3 draft kiya hai, so
जब वो प्रोहिबिशन की बात कर रहे हैं तो वो ये एम्फसाइज करके बात कर रहे हैं कि बच्चे का राइट है टू बी शोन रिस्पेक्ट फॉर हिज पर्सनालिटी एंड इंडिविजुअलिटी. दिस इज समथिंग आई थॉट आई शुड एम्फसाइज बिकॉज़ आई फाउंड इट रियली ब्यूटीफुल एंड आई थॉट के एक्ट को इतनी सेंसिटिविटी से ड्राफ्ट करना भी is something remarkable, I would say. I agree. ठीक है, so sin में prohibited है corporal punishment. अब थोड़ा सा मैं ये define करूँ corporal punishment है क्या. So हमारे यहाँ जो है corporal punishment जो normal language में मैं ये कहूँगी किसी के ऊपर pain inflict करना. ठीक है, बच्चों पे आप pain inflict करते हो तो स्कूल्स में जो थोड़ा सा मार दिया या जो भी कर दिया, बट टू इन्फ्लिक्ट पेन. ठीक है, अगर आप बड़ों पे करते हो जैसे प्रिजनर्स के साथ आप करते हो तो वो प्रिजन्स में वो कॉर्पोरल पनिशमेंट, ये समथिंग दैट कुड इन्फ्लिक्ट पेन. ठीक है, नाउ ये तो बहुत जनरल सी डेफिनेशन मैंने आपको बता दी, बट अंडर द एक्ट वहां के अब्यूज लिखे हुए, दैट इज वेरी कॉम्प्रिहेंसिव, बहुत ज्यादा लिखा, मतलब आई एम नॉट रीडिंग द डेफिनेशन राइट नाउ, बट इट इंक्लूड्स एनीथिंग जो के आपके समथिंग एज कि जिससे भी कोई पेन इन्फ्लिक्ट हो बेसिकली, एंड एनी काइंड ऑफ अब्यूज हो, आपके स्क्रैचेस हो गए या फिर समथिंग व्हिच कॉज ब्लीडिंग आल्सो और इस तरह की चीज. ठीक है, बट इन द एंड आल्सो इन द फिजिकल फॉर्म ऑफ वायलेंस कॉर्पोरल पनिशमेंट में क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, पाकिस्तान क्रिमिनल कोड में जो भी ऑफेंसेस ऑफ हर्ट है, असॉल्ट है, एंड यू आल्सो हैव पाकिस्तान क्रिमिनल असॉल्ट एंड इस तरह के ऑफेंसेस भी काउंट होते हैं एज कॉर्पोरल पनिशमेंट. एंड एक और बहुत ही मुझे अच्छी चीज जो लगी थी कि द एक्ट आल्सो सेज कि एनी नॉन फिजिकल फॉर्म ऑफ अब्यूज such as humiliation of any sort jisse that causes the child's mental or physical health to be affected. Theek hai, and also non physical form ki is tarah ki punishment which humiliates and ridicules a child. So ye bhi mujhe bahut zyada matlab I really liked how this law is drafted. I really liked ke अगेन वही वाली बात की बहुत सेंसिटिविटी से लिखा हुआ है, एंड अगेन कमिंग बैक टू द सेम पॉइंट के वी डू हैव द लॉज इन प्लेस एंड सिंथ के तमाम अच्छा इम्प्लीमेंट ये कहाँ हो रहा है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में हो रहा है एंड प्राइवेट एंड पब्लिक सेक्टर्स में हो रहा है, घर में नहीं हो रहा, इसकी डेफिनेशन एज सच नहीं है उसमें, बट देन अगेन इट टेक्स इंटू अकाउंट द मेंटल अब्यूज, the psychological development of the child, personal development of the child, its professional development, non physical form of abuse is also corporal punishment. Matlab how many people know ke non physical form is also corporal punishment, something which ridicules a child and something which humiliates a child. I think a lot of people that is something it. So yes, corporal punishment is prohibited, but then again thoda sa effort main is pe emphasize karna chahungi on corporal punishment ke aspect mein ki Pakistan mein corporal punishment is in Sindh it's now prohibited, but in the other provinces abhi tak it's not. But you also have several other acts jisme se ek kanoon hai Sindh Children Act 1955 जिसके अंदर जो है प्रिवेंशन ऑफ क्रूएल्टी टू चिल्ड्रन जो है उसके हवाले से बात हुई, और प्रिवेंशन ऑफ क्रूएल्टी अंडर सिंध चिल्ड्रंस एक्ट के अंदर भी जो है वो ये बात कर रहे हैं कि मेंटल अब्यूज अगर हो रहा है, कोई बच्चे की मेंटल हेल्थ पे इफेक्ट हो रहा है या फिर, एंड दिस एक्ट वॉज इन 1955 एंड देन अगेन इट्स टॉकिंग अबाउट द हेल्थ ऑफ the mental health of children and the physical health of children, and it also gives ke aapki jo hai wo they are liable to punishment also. So there is Sindh Children Act and there is Sindh Corporal Punishment Act also, jiske andar jo hai aap jaake complaint kar sakte ho, and yeah, so this is something. Achha, okay, so sorry, I'm just making it a bit longer, but this I just need to make a small डिमार्केशन के दिस इस एक्ट में
दोनों एक्ट्स में इन्हीं सेक्शंस जिसके हवाले से मैंने बात की कि एक तो सेक्शन 3 है एंड दूसरा जो सेक्शन है लेट मी जस्ट ऑन द सिन चिल्ड्रन एक्ट सेक्शन 48 दैट इज पनिशमेंट फॉर क्रुएल्टी टू चिल्ड्रन है ये जो भी जिस हवाले से आप बात तो ये जो भी एक्ट्स हैं इसके अंदर एक अंडर सेक्शन सब सेक्शन 2 में आप देखेंगे कि द ड्राफ्टर्स हैव आल्सो रिटन के बच्चों को डिसिप्लिन करने के लिए आप जो थोड़ा बहुत उनको डांटते हो या आप उनको थोड़ा बहुत जो हो वो करते हो थोड़ा बहुत आप डिसिप्लिन करने के लिए आप बच्चों को डांटते हो या फिर आप थोड़ा सा बोलते मैं तुम्हें मारूंगी अगर तुम ऐसा करोगे या डिसिप्लिन अच्छा है जैसे हमारे ब्राउन हाउस होल्ड में होता है ठीक है सो दैट इज परमिसिबल बट इतना एक्सटेंट नहीं दैट इट अफेक्ट्स द अगेन अफेक्ट्स द चाइल्ड मेंटल एंड फिजिकल एबिलिटीज और कैपेबिलिटीज ठीक है बट डिसिप्लिन की प्रोविजंस मौजूद हैं हमारे कानून में एंड इवन इन सेंट चिल्ड्रंस एक्ट एंड ऑल्सो इन द कॉर्पोरेट पनिशमेंट एक्ट के डिसिप्लिन करने के लिए आप थोड़ा बहुत उनको मार सकते हो थोड़ा बहुत आप उनको डांट सकते हो समथिंग हार्श और इस तरह से मतलब जस्ट not going overboard that it becomes an offense ठीक है again तो ये एक चीज है जो कि कानून में हमारे है thank you so much for bringing this to highlight because I'm sure a lot of people didn't know what corporal punishment was and that it's strictly prohibited all right now we'll move in on instance only not in the other provinces as yet only, yeah. we're hoping ki it gets prohibited in other provinces too All right, moving to our next question, Mehak. So now I would like to touch upon the topic of education, which is a basic necessity in order to survive in this world. So it is said that education up to the matric level is compulsory for all the citizens. However, there isn't much effort put into this thing. So could you tell us about some institutions that work for the education of children here in Pakistan? So, यस आपने बिल्कुल सही कहा मैं कि हमारे यहाँ एजुकेशन अंडर एक तो आर्टिकल 25A सब इट्स कंपलसरी एंड इट शुड बी फ्री आल्सो बट और हमारे यहाँ सिंध में जो है देयर इज अ राइट ऑफ चिल्ड्रन टू फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन एक्ट एज वेल 2013 में ये एक्ट आया था जिसमें ये लिखा था कि 5 to 16 ईयर्स ऑफ चिल्ड्रन जो है दे हैव टू कम्प्लीट the education secondary level education okay then again I would emphasize on the law ke law acha tha law bahut acha achi tarah drafted hai law jo hai that also talks about the parents it also talks about the ki aapke near area mein agar koi school ho to aap parents ka farz hai ki wo unko school bheje and it also talks about the duties of the teacher and authority ka jo kaam hai वो जो एस्टैब्लिश स्कूल्स है और ये तमाम चीजें बट व्हेन वी जैसे स्पेशल एजुकेशन के हवाले से मैंने पहले बात की थी हमारी यूएन के साथ ऑब्लिगेशंस हैं कि अगर कोई पर्सन इज डिफरेंटली एबल तो उनके उनको भी जो है आपने केटर करना है सो इंस्टीट्यूशंस जो वर्किंग टुवर्ड्स द एजुकेशन ऑफ पाकिस्तान वी हैव द मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन we have some programs in place aapke ilawa iske ilawa jo hai private sector jo hai wo bahut zyada hamare yahan jis tarah se ek parallel system chalta hai hamari government ke sath ki private sector is doing a lot for it UNESCO ke itne programs hain and UNICEF ke itne programs hain to educate the child but when I was doing my research also on this and when I look at some of the examples also to बहुत सारा फैक्टर्स हैं आपकी एजुकेशन सिस्टम में एक तो ऑफकोर्स देखें स्कूल्स आपके जो हैं वो कम हैं थोड़े से एंड स्कूल्स अगर हैं भी तो उसमें इतने प्रॉपर मैकेनिज्म्स नहीं है तो उसमें भी आप अगर देखोगे तो 5 to 16 ईयर्स ऑफ एज के जो सॉरी नॉट 5 to 14 ईयर्स की एज के जितने भी बच्चे हैं वो हाइस्ट रेट हमारे यहाँ ड्रॉप आउट का लाइक 55% तक it's a dropout rate so and that is alarming and uska reason bhi different uske bhi different factors hain kabhi kabhar jo hai wo families complain karti hain ki hamare paas jo hai
वो नहीं है, कमाने का जरिया नहीं है, सो हमारा बेटा काम नहीं करेगा तो कौन करेगा, बेटी नहीं करेगी कौन, सो दैट इज वन रीजन. देन यू ऑल्सो हैव अनदर रीजन के अगेन कॉर्पोरल पनिशमेंट आ जाती है, टीचर्स का जो है वो बिहेवियर इतना अच्छा नहीं होता, मारपीट होती है, तो ऑलरेडी देर वेरी स्केर्ड, ऑलरेडी देर सेल्फ स्टीम इज लो, वो और बहुत ज्यादा जो है अफेक्ट कर जाती है चीजें. देन यू हैव फैक्टर्स लाइक के पेरेंट्स का जो माइंड सेट है कि हम जो है बच्चों को क्या कर पढ़ा के क्या करें, लड़कियों के हवाले से जो बात होती है कि हम वो पढ़ा के क्या करें, सो यू नो सेवरल थिंग्स लाइक दिस. तो दीज आर फैक्टर्स जिसकी वजह से आधे बच्चे नहीं जा रहे हैं, मतलब इवन इफ यू हैव दीज थिंग्स इन प्लेस दे विल नॉट, आइदर पेरेंट्स विल नॉट सेंड देम टू स्कूल और टीचर्स उनके साथ बुरा बर्ताव करते हैं और दे हैव फाइनेंशियल इश्यूज या फिर इस तरह की चीजें. सो यू नो इफ एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस एजुकेशन के अंदर करिकुलम एंड प्रॉपर स्कूल का एक मैकेनिज्म हो, चेक एंड बैलेंसेज हो, एंड एट द सेम टाइम यू नो इट द इंस्टीट्यूशंस एंड दिस द मैकेनिज्म्स विल प्रॉपरली वर्क इफ again you know there are some cultural reforms also, there is some more awareness regarding ki bacche ko educate karna kyun zaruri hai, to ye tamam cheeze will go hand in hand, so the whole society has to somehow work towards it. So mai khulwa ki mera point about parents not sending their children to school, especially girls, and that's something that I'd like to pick on and ask ki are there any penalties for such parents, because see education is a basic right, and if they're refraining their children from getting that basic right, are there any penalties for them? So sorry tak mujhe aapki awaaz sahi se nahi aa rahi, so aap keh rahe ho ki parents ka kya role hai and will they be penalized if they don't send their children? Yes, especially yeah, so that's exactly what I was asking, ki are there any penalties for parents who do not send their children off to school or who refrain their children from you know getting this basic right? Okay, so ye act jo maine mention kiya aapko ke send child protection right of children to free and compulsory education act 2013, theek hai, to iske andar hi jo hai aapka ek school management committee create karne ka ek wo hai ek responsibility hai under the act, theek hai. Now the school management committee is to be created by the school, and uske andar government ke kuch members honge, uske andar teachers honge, of course principal administration hogi, uske andar parents bhi honge, and they will all see and have meetings after 3 months. So it would be ke they will sit together, they'll see ke okay school ko aur kis tarah better karna hai aur aapko क्या पॉलिसीज और निकालनी चाहिए जस्ट टू यू नो बेटर द एजुकेशन सिस्टम. हैविंग सेड दैट, इसका एक और भी पर्पस ये है स्कूल मैनेजमेंट कमेटी का कि दे हैव टू सी इन देयर एरिया इफ अ पेरेंट इज नॉट सेंडिंग द चाइल्ड टू स्कूल, तो वो जो है उस पेरेंट को नोटिस सेंड करेंगे कि आप जो है बच्चे को अपने स्कूल भेजें, एंड दिस इज द चाइल्ड राइट, एंड एट द सेम टाइम इनसाइड इन दिस एक्ट ऑल्सो इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पेरेंट टू सेंड द चाइल्ड टू स्कूल अगर वो वंस ही इज इन्फेंट नहीं है, वंस ही बिकम्स फोर ईयर ओल्ड, देन दे हैव टू सेंड द चाइल्ड टू द स्कूल. सो इट्स अप टू द स्कूल मैनेजमेंट कमेटी टू डू दैट, ठीक है. They have to send a notice to the parents, and if the parent doesn't do anything, then they have to then take further action against it. So that was something also that a lot of people didn't know, and you know, they don't. I really wanted to highlight this part as well. Because parents ko itna zyada involve nahi kar rahe institutes. Aapke rural areas mein aapke institutes hain, aapke jo chote schools hain, you know, not the big schools. I mean, इतने involvement तो इतना serious तो teachers भी नहीं होते कि वो parents को की बात है. So that is really important to know that you know parents have a responsibility.
that parents do have a responsibility when it comes to their children's education. All right, Ms. Okay, now I would like to touch upon the topic of child labor, something that we see on a daily basis. Children working on the streets, working in offices, doing something that is generally supposed to be done by adults. So what does the law say regarding this issue? So hamare sare provinces mein ek act hai jiska naam hai that is Sindh Prohibition of Employment of Children Act 2017 hai. Sindh ke hawale se main baat kar rahi hu, theek hai. Baaki sab mein bhi similarly kanoon maujood hai Baluchistan ko chhod ke, but इस कानून में that clearly prohibits the section 3 clearly prohibits कि आप बच्चों को employ नहीं कर सकते. Now अब इस कानून में child के हवाले से बात की है, then they have also spoken about adolescents. तो adolescents are जो 18 साल से नीचे हैं लेकिन 14 साल से ऊपर हैं, and children are 14 साल से नीचे हैं और 5 साल से ऊपर हैं, ठीक है. तो ये एक डिमार्केशन डिस्टिंक्शन क्रिएट की गई है इस एक्ट में, ठीक है. अब चाइल्ड की जहां तक बात होती है वो प्रोहिबिटेड है अनलेस वो किसी फैमिली मेंबर के साथ कोई काम कर रहा हो फॉर द स्पेसिफिक पर्पस ऑफ ट्रेनिंग. अब वो ट्रेनिंग ये हो सकती है कि अगर उसका फादर जो है कोई टीचर है तो अगर वो उसको थोड़ा सा असिस्ट कर ले, बच्चा 5 साल का है, जस्ट फॉर द सेक ऑफ दैट. तो इतना ये कानून इतना से सिर्फ मार्जिन देता है चाइल्ड का, एंड दैट इज आल्सो नॉट फॉर द पर्पस ऑफ गेटिंग एनी वर्क डन और गेटिंग एनी फाइनेंशियल हेल्प, बट टू गेट सम काइंड ऑफ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग विद द हेल्प ऑफ द फैमिली मेंबर, ठीक है. नाउ टॉकिंग अबाउट चिल्ड्रन एडोलेसेंट्स व्हिच हु आर बिलो द एज ऑफ 18 बट अबव द एज ऑफ 14, इनके हवाले से इस कानून में ये बात की गई है कि आप जो है इनकी एजुकेशन में इंटरफेयर नहीं करेंगे, लेकिन ये लोग काम कर सकते हैं बट ओनली फॉर अ पीरियड ऑफ 3 आवर्स, एंड वो भी एजुकेशन के आवर्स के बाद, ठीक है. तो वो ये बात करते हैं 3 आवर्स के बीच में भी उनको ब्रेक देना लाजमी है जो भी इनके एम्प्लॉयज होंगे, सही. नाउ देन द एक्ट आल्सो टॉक्स अबाउट कि आप हैजर्डस किस्म का कोई काम उनसे नहीं करवाओगे. अब हैजर्डस की पूरी डेफिनेशन है उसमें क्या क्या आता है वो इसी एक्ट के स्केड्यूल 2 में मौजूद है. कोई भी ऐसी चीज, कोई भी ऐसा काम जिससे उनको उनकी हेल्थ पर असरात पड़ जाए, उनको फिजिकल इम्पेयरमेंट हो जाए, तो ऐसी तमाम चीजें अलाउड करवाना काम एडोलेसेंट से अलाउड नहीं है, ठीक है. एक और चीज ये कि रात के 7 बजे के बाद आप नहीं उनको काम करने दे सकते हो, ठीक है. और रात के 7 बजे से लेके सुबह 8 बजे तक आप उनको तब उस आवर में काम करना अलाउड नहीं है, काम करना प्रोहिबिटेड है, काम करवाना प्रोहिबिटेड है एडोलेसेंट से. एंड एक और बहुत ही मुझे अच्छी चीज इसकी इस एक्ट की लगी थी, और इस जैसे हमारे पास ये तमाम लॉज मौजूद है विच आर एक्चुअली really good laws, अगर उसकी implementation हो जाए तो you know ये तमाम चीजें जो है, ये तमाम child labour का मामला जो है और ये properly हम इसको settle कर सकते हैं, but again वही बात आ जाती है कि इदारों की वो है कि lethargy है कि मैं क्या कहूँ. खैर, so the employer basically जिसको act में occupier कहा गया है, तो उसका ये फर्ज है कि वो देखे कि बच्चे की एज क्या है. अगर उसको एज ग्रे फॉर्म में नहीं पता लगती है तो उसको मेडिकल मेडिकल के थ्रू जो है वो उसकी एज डिटरमिन करेंगे. वो अपने पास उसके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स रखेंगे, वो अपने पास ये सबूत रखेंगे कि बच्चा पढ़ाई कर रहा है, एंड इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द एम्प्लॉयर टू इंश्योर के दिस चाइल्ड इज गेटिंग द एजुकेशन, और उसकी एजुकेशन उसके 3 घंटे के काम में हैम्पर्ड नहीं हो रही है, ठीक है. तो ये इम्पोर्टेंट है. तो ये एक्ट जो है एम्प्लॉयर के ऊपर बहुत ज्यादा जिम्मेदारी डाल रहा है, एंड द एम्प्लॉयर आल्सो हैज टू एक नोटिस एक पेपर पे प्रिंट करके सेक्शन 3 और सेक्शन 14 को उन्होंने अपने जो भी फॉर एग्जांपल इफ इट्स अ शॉप और वेयर एवर द चाइल्ड इज वर्किंग, तो वो उन्होंने बाहर फ्लैश करना है. उसमें बेसिकली सेक्शन 14 जो पेनल्टीज के हवाले से बात करता है, सेक्शन 3 जो है वो प्रोहिबिशन के हवाले से बात करते हैं, 3 घंटे ज्यादा आप नहीं कर सकते हो,
ठीक है, एंड इसी एक्ट के अंदर जो है ऑफिसर्स अपॉइंट किए गए हैं कि इन केस इफ दे कम एंड किसी में अगर आप इंस्पेक्शन के लिए आते हैं, इंस्पेक्शन ऑफिसर्स जो आते हैं, तो इफ दे आस्क द एम्प्लॉयर फॉर द रिकॉर्ड ऑफ द चाइल्ड तो उनके पास वो होना लाजमी है. इफ नॉट देन ऑफ कोर्स देयर इज अ फाइन और देयर इज अ 6 मंथ्स इंप्रिजनमेंट एंड डिपेंडिंग ऑन के मजिस्ट्रेट आपको किस तरह से हाउ टू डील विद दैट. सो एक एम्प्लॉयर के ऊपर बहुत ज्यादा जिम्मेदारी आ जाती है, बट आपने कौन सी कितनी जगहों पे देखा है कि बच्चे काम कर रहे हैं, क्या आपने देखा है कि सेक्शन 3 फ्लैश हुआ हुआ? बिल्कुल भी नहीं. बिल्कुल मैकेनिज्म देयर इज हमारे यहाँ तो इट्स लाइक अ इट्स मोर लाइक अ नॉर्म. सो मोस्टली इन मोस्ट ऑफ द टाइम्स चिल्ड्रन आर वर्किंग ओवरटाइम, दे आर वर्किंग फॉर 12 आवर्स अ डे, 14 आवर्स अ डे फॉर आई थिंक लेस देन मिनिमम वेजेस राइट नाउ. So yeah, that's like a really sad state of affairs right now. All right. That is unfortunate and... Yeah. All right, Ms. Khushbak, so the next question is about the criminal justice in Pakistan and how does it cater to children's rights? Because when it comes to children, when it comes to juveniles and the crimes they commit, I think police and everybody and the entire justice system is supposed to be more, I think, lenient or more... sensitive towards them. So I wanted to know what does our criminal justice or how does our criminal justice cater to children in Pakistan? Okay, so हम जब भी 14 साल के लोग बच्चे हैं, 18 साल से नीचे हैं, इस एज ब्रैकेट में अगर कोई भी क्राइम कमिट करता है तो वो हम उसको जुबेनाइल कहते हैं इन द क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम. ठीक है, वंस इट्स डिटरमिन्ड दैट दिस पर्सन हु हैज कमिटेड एन ऑफेंस अंडर द पाकिस्तान क्रिमिनल कोड, तो जो कोर्ट प्रेजेंट होता है, जो ट्रायल कोर्ट होता है, वो फॉर द पर्पसेस ऑफ द ट्रायल जुबेनाइल कोर्ट में तब्दील हो जाता है. ठीक है, and that is once after it is determined ke bacche ki age kya hai. ab aap you know having said that is the core issue ye nikalta hai ke a lot of times hamare kisi ke registered births nahi hoti hai. theek hai, kisi ke parents nahi hai, kisi ke again parents nahi hai to registered nahi hai, unka b form nahi hai, ki age kaise determine hogi. fir wo court pura process karta hai ke मेडिकल एग्जामिनेशन के थ्रू उनकी एज मालूम हो जाए. सो एज का एक बहुत बड़ा इशू है, बिकॉज़ देयर आर नो सीएनआईसीज, देयर इज नो प्रॉपर मैकेनिज्म. ठीक है, तो ये एक पहले एक पूरा प्रॉब्लम फेस करती है कोर्ट, एंड वंस इट्स डिटरमिन्ड देन द कोर्ट बिकम्स अ जुवेनाइल कोर्ट. ठीक है, फॉर द पर्पसेस ऑफ द ट्रायल. सो इसमें ये है कि एक एडल्ट का ट्रायल और एक जुवेनाइल का ट्रायल एक जैसा नहीं होता. ठीक है, हमारे अडल्ट के ट्रायल ऑफ कोर्स इतनी सेंसिटिविटी से कंडक्ट नहीं किए जाते, उनके बार बार ये न्यूरोलॉजिकल साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट के हवाले से बात इतनी नहीं की जाती है. बट विद रिस्पेक्ट टू अ जुवेनाइल कोर्ट देयर आर सेवरल रिस्पॉन्सिबिलिटीज दैट आर प्लेस्ड ऑन द मजिस्ट्रेट, देयर आर सेवरल रिस्पॉन्सिबिलिटीज प्लेस्ड ऑन द पुलिस ऑफिसर्स. एंड अगर कोई बच्ची है तो सिर्फ उसको फीमेल ऑफिसर ही जो है वो ही एस्कॉर्ट करेगी और ये तमाम चीजें. बट द जुवेनाइल सो इस पूरी चीज को डिटर्मिन जो गवर्न करती है वो जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम एक्ट है. एंड ऑल्सो अगेन आई विल रिफर टू द सिटीजन चिल्ड्रंस एक्ट 1955 व्हिच ऑल्सो लेज डाउन सेवरल रिक्वायरमेंट्स फॉर द पुलिस टू अधेयर टू द मजिस्ट्रेट टू अधेयर टू. तो इसमें मैं थोड़ा सा आपको बस होलिस्टिकली इस हवाले से ये बताऊंगी कि दे हैव टू इफ अगर कोर्ट में बहुत ज्यादा लोग प्रेजेंट हैं तो इफ किसी के बच्चा अगर आप सवाल जवाब कर रहे हो तो वो इट्स अ डॉन्टिंग एक्सपीरियंस फॉर द चाइल्ड. तो उसमें भी द जज हैज टू बी कॉग्निजेंट ऑफ दैट फैक्ट एंड दे हैव टू मेक श्योर के जितना कंफर्टेबल हो सके फॉर द चाइल्ड ये ट्रायल उतना स्मूथली जा सके. तो वो उनको बताएंगे कि जितने भी तमाम लोग होंगे उनको आपने बाहर भेजना है और फिर आप उसको प्रॉपरली ट्रायल कर सकते हो. ठीक है, एंड सेंटेंस जैसे अल्फाज हैं, कन्विक्शन जैसे अल्फाज हैं, ये आप जुवेनाइल कोर्ट्स में आप ना ही डिमांड कर सकते हो ना ही ऐसी कोई चीज उसमें है, कानून में है. तो ये वर्ड्स भी यूज आप नहीं कर सकते हो. सो द फोकस ऑफ द एक्ट इज ऑन द रिहेबिलिटेशन ऑफ द ऑफेंडर, ऑफ द यूथ ऑफेंडर, ऑफ द जुवेनाइल.
एंड हेंस वो कोशिश ये करते हैं कि एक डाइवर्जन का प्रोसेस है जिसमें वो उनको रिहेबिलिटेशन की तरफ भेजते हैं एंड रिहेबिलिटेशन में वो अगेन उनकी सोशल इंटीग्रेशन के हवाले से काम करते हैं कि जो रेसिडिविज्म जिसको हम कहते हैं कि वो दोबारा बच्चा जो है वो दोबारा वही चीज कर सकता है या नहीं कर सकता. सो बेसिकली हैव दैट काइंड ऑफ अ प्रॉपर ट्रेनिंग अ प्रॉपर a center for these youth offenders to be a part of the society again. So, ye tamam cheeze is act mein maujood hain, but again, you know, it is, ab to main matlab bahut thak gayi hu ye bol ke, and it is very sad also ke aapke privately aapke idare kuch hain, theek hai, again that parallel system which is kind of running the country, jo ke इन तमाम चीजों को देख रहे हैं, तमाम चीजों के लिए फाइट कर रहे हैं. देयर आर सेवरल एनजीओस जो आर कॉग्निजेंट ऑफ दीस थिंग्स, बट प्रिजंस में क्या हो रहा है एंड क्या, पहले तो यू नो एक मसला लीगली भी ये आ जाता है कि एज डिटरमिन करने में बहुत ज्यादा ये जो है टाइम लग जाता है. सो वो ट्रायल तो फिर दूर की बात है, वैसे इतना डिले होता है हमारे सिस्टम. सो अगेन तो ये तमाम प्रोटेक्शन भी मिलनी चाहिए बिकॉज यू नो बच्चे ही जो हैं तो दे विल ग्रो अप एंड दे विल कंट्रीब्यूट टू द इकोनॉमी. ये प्रोटेक्शन सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है, उनकी रिहेबिलिटेशन बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है. फॉर इफ समबडी इज एन ऑर्फन तो उनको उनकी उनको इतनी गाइडेंस नहीं होती. कुछ लोग ड्रग अब्यूज में उनको डाल देते हैं, वेरी कॉमन. कुछ टाइम्स में उनको मुलविस कर लेते हैं, प्रोस्टिट्यूशन का एक पूरा इनका वो है, रैकेट है. सो यू नो दिस इज अनफॉर्चुनेट और बहुत जरूरी है कि एटलीस्ट हमारे जो इदारे हैं वो बहुत सेंसिटिवली इन तमाम चीजों को हैंडल करें और जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम को भी प्रॉपरली जो उसकी जो तमाम प्रोविजन है वो भी इम्प्लीमेंट हो. सो दैट इज दैट. So now coming to the topic of child marriages, which is really common when we talk about villages and rural areas in particular. So according to the Sindh Act of 2013, the legal age for a marriage for both the male and the female is 18. And a similar thing was taken by the federal government in 2017, but it was refused. So what are your views on the topic of child marriages? Again, जैसे मैंने कहा कि जब हम एजुकेशन के हवाले से बात कर रहे थे तो मैंने कहा कि एजुकेशन सिस्टम भी आप डेवलप कर लो, बट इफ यू डोंट चेंज द कल्चरल नॉर्म्स और यू नो जो कि जिस किस्म के भी आपके पेरेंट्स के ख्याल आते हैं, यहाँ पर जो सदियों से जिरगा सिस्टम चलता आ रहा है या यू नो वो पंचायत बैठ रही है एंड देयर इज अ स्ट्रॉन्ग होल्ड ऑफ कल्चर ऑफ रिलीजन इन आवर सोसाइटी, जिसकी जो कि यू नो एक अलग ही सिस्टम उन्होंने बनाया हुआ है, गवर्नमेंट के अलग बनाया हुआ है एंड वो उसको फॉलो करते हैं. अब दिस इज इजियर सेड देन डन वाली बात हो जाती है कि ऑफकोर्स वो तमाम चीजें आप अप्रूव करने के लिए आपको बहुत सदियां लगेंगी, बहुत साल लगेंगे, होपफुली नहीं लगे. बट जैसे कि जो चाइल्ड मैरिजेस में बिलीव करते हैं वो भी पेरेंट्स हो गए, उन्हीं पेरेंट्स के खानदान वाले हो गए या फिर कुछ पीर साहब होते हैं या फिर आई वुडंट रियली वांट टू कमेंट ऑन रिलीजन और इस तरह से, बट दीज आर द फैक्टर्स व्हिच लीड टू चाइल्ड मैरिजेस एंड it is unfortunate. And again jaise ki you know it also has to do with the thought process and the education and koi ke jitni ye the thinking ke okay women have to get married and bas once they attain puberty they need to get married. Puberty bhi nahi, isse bhi kam umar ki ladkiyon aur bachchiyon ki bhi jo hai is tarah se wo illegally shaadi karate hain. So हमारा जो सिंध में भी हमारे जो कानून है, आपने महक आपने उसको रिफर किया सिंध चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट 2013 का जो है वो भी पनिशमेंट्स उसमें लिखी हुई है फॉर द पर्सन हु सॉलेमनाइजेस द मैरिज, जो कि आपके निकाह फा हो गए एंड पेरेंट्स जो कि इन तमाम चीजों के फॉर वो बात करते हैं, ठीक है.
एंड अगर और ये अजम्पशन भी है कानून में कि अगर लड़की ने शादी की है तो ऑफकोर्स पेरेंट्स की नेग्लिजेंस है, तो इसी वजह से जो है वो बच्ची ने जो है अपनी उसको इतना एजुकेट नहीं किया, उसको इतना गाइड नहीं किया कि उसने जाके शादी कर ली अगर अपनी इस तरह से मर्जी से भी करिए, बट शीज अ चाइल्ड एंड सो यस पेरेंट्स है आपके जो भी सॉलिमनाइज करते हैं मैरिज उनके उनके हवाले से. सो इट इज देर आर पनिशमेंट्स बट देन देर इज अ ईयर लॉन्ग रिग्रेसिव प्रैक्टिस ऑल्सो. देन उसमें आपकी रिलीजियस डिबेट आती है, कल्चरल डिबेट आती है. मेरा व्यू तो ऑफकोर्स यही है कि मतलब ऑफकोर्स दिस इज मतलब इस you know there are several complications that the woman also has to face, the girl has to face. Matlab she's not an object. I mean the woman, the girl, the child has her own rights, her own set of rights, and you know usko pura haq hai apni ek voice ka, apni ek separate zindagi ka. So it is definitely something we can make people aware of that and talk more about it. अपनी खवातीन को और ज्यादा empower करें और बच्चियों को ये नहीं बोलें कि तुम्हारा काम बस घर पे बैठना है, तुम्हारा भाई जाएगा बाहर और इस तमाम तुम्हारा you need to change the narrative also, the way we speak it in our house as well. So वो तो आप awareness जितनी create करोगे इन areas में उतने ज्यादा ही जो है you can combat it. Yeah, I completely agree with that point, Ms. Khushbak. Moving on to our last question of the session. So unfortunately, we have seen some extremely brutal cases where children were sexually assaulted. And one of those cases was of Zainab. And after that, there was a Zainab Alert, a Recovery and Response Act of 2020. Do you think that such an act is an improvement towards the current child abuse situation in Pakistan? And is there anything more that can be done? So, of course, the Zainab incident was heartbreaking, heart-wrenching. And uske baad in logon ko khayal aaya hamari federal government ko ki ab hame koi act banana hai, is pe hame koi is cheez ke hawale se kuch karna hai. So, the act that you're talking about, the response uspe, yes. तो उसमें जो है द यू नो बिफोर कमेंटिंग ऑन द लॉ उसमें आई फील सबसे बड़ा फ्लॉ जो मुझे लग रहा है वो है कि इट ओनली अप्लाइज टू इस्लामाबाद, इट इज अ फेडरल लॉ एंड इट डजंट अप्लाई टू एनी अदर प्रोविंसेस. ठीक है, तो उतना जो है उसकी वर्किंग ऑफ द लॉ, फंक्शन ऑफ द लॉ, ऑफ कोर्स वी वोंट बी एबल टू सी इट हियर इन आवर प्रोविंसेस इन माय प्रैक्टिस. तो ये एक मुझे बहुत सैड किस्म की बात लगी. एंड उसके अलावा जो कानून है उसके अंदर यू नो दे हैव उन्होंने कहा है कि वो एक अथॉरिटी क्रिएट करेंगे जिसका नाम ज़ारा होगा, विच इज ऑफ रिकवरी बिल के नाम पे है. एंड द अथॉरिटी हैज सेवरल फंक्शंस जिसमें से उनका ये फंक्शन है कि इफ अ चाइल्ड गेट्स अडॉप्टेड तो उसकी इन्वेस्टिगेशन प्रोसीजर बहुत ज्यादा थरो की हुई है उन्होंने कि बच्चे ने क्या लास्ट टाइम पहने थे कपड़े या फिर investigation around the accused or accused for their behavior. So basically they have, you know, along with the social welfare department, they have ye tamam cheeze jo bhi unhone Zainab ke case mein investigation ke through find out ki thi, wo unhone tamam cheeze is act mein Islamabad wale sorry this act Zainab act mein implement kar liye. So again सेक्सुअल अब्यूज के हमारे पास इवन इन पाकिस्तान पिनल कोड ऑल्सो एंड यू नो प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन एक्ट ऑल्सो देर आर प्रोविजन्स देर इज द लॉ देर आर अथॉरिटीज विच आर सपोज टू बी फॉर्म्ड इनसाइड अंडर सेवरल एक्ट्स. तो even after that and let's see if Zara performs well. And when Punjab mein bhi ek app dekhi thi by the government which also says ke if you see somebody koi kisi ko abduct kiya gaya hai ki koi aapko koi lapata hai to aap if us app pe report kare to hum usko jo hai wo wapas
basically the authorities will then connect to the investigative agencies and, you know, they'll bring back the child. But and you know us app ke hawale se maine kuch reviews sune the ki wo sahi se operate nahi hoti, sahi se time leti hai. Again, you know, how our departments really work. So I think now apart from the laws, we should be focused more on its implementation. Agar aap sirf implementation pe hi hamara budget allocation hamari proper hoti hai, daron mein funds aate hain, then of course, you know, people are getting paid for the work that they're doing. That's also a motivation. And then they'll appoint people to work and is tarah ki cheez taki harkat mein aaye. So you know, hamare yahan agar idare kaam nahi karte, we go and file a petition, we have to, you know, ask the judiciary to, you know, force the executive to work on these issues, and then uske baad wo thoda sa harkat mein aate hain, fir thoda time wo kaam karte hain, fir uske baad wo gayab ho jate hain. So you know, bahut hi zyada ek unfortunately muddled up situation hai, but we can just work towards it, and we can try to make it better. Ms. Khushbakht, that concludes our session for today on the legal rights of children in Pakistan. I would like to thank you for joining us today and, you know, for sharing light on this very important topic. I just want to like add ek thoda sa humne, I think health, if you allow me, I can just wrap sure, it up please, and please. So हेल्थ के हवाले से हमने शायद ज्यादा बात नहीं की, एंड हमारे यहाँ बच्चों में सबसे ज्यादा मेल न्यूट्रिशन पाई जाती है. स्टंटिंग इज अ बिग इशू इन पाकिस्तान. सो उसके हवाले से भी हमारा जो है एक न्यूट्रिशन एक्ट सिंध में मौजूद है, एंड सेवरल अदर प्रोविंसेस आल्सो. देन देयर इज यूएन व्हिच इज वर्किंग टुवर्ड्स द हेल्थ ऑफ द मदर, एंड जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हमारे यहाँ इतना हाई हो गया उसको कम करने के लिए हमारे यहाँ 5 साल के बच्चे जो हैं दे बिकॉज ऑफ मैलन्यूट्रिशन दे डाई. सो दैट इज एन अनफॉर्चुनेट सिचुएशन स्पेशली इन द रूरल एरियाज ऑफ स्पेसिफिकली टॉक अबाउट सिंध, बिकॉज मदर्स के पास इतनी नॉलेज नहीं होती है, ब्रेस्ट फीडिंग के हवाले से इतनी नॉलेज नहीं होती है, और हेल्थ मेंटेन करने की ऑफकोर्स यू नो पॉवर्टी इज ऑल्सो a factor of that. They don't have the finances to take care of the children. Just because they go, इसी तरह से छोड़ देते. They don't have like a lot of awareness. So under the Nutrition Act also, it is a responsibility of the healthcare workers and the government to give them the knowledge, give them the requisite training. माँ को आपने घर घर जाके ये बताना है कि आपको वैक्सीनेशन लेनी है, आपको बच्चों को ये खिलाना है, आपने ये डाइट देनी है. सो इट बच्चा खाएगा सही से, ग्रो होगा, तब जाके यू नो वी कैन टॉक अबाउट कि वो एजुकेशन के लिए जाएगा. फिर यू नो वी कैन टॉक अबाउट ऑल दीज थिंग्स एज वेल. सो हेल्थ इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, और बच्चों की सेहत याबी के हवाले से भी हमें जो है बहुत ज्यादा करना चाहिए. एंड द सेम में बहुत ज्यादा जो है वो प्रोग्राम्स भी स्कीम्स इंट्रोड्यूस हुई हैं न्यूट्रिशन के हवाले से. बट इसमें हमें ये इसके साथ और कुछ मुकशबक आप हमारे टीम में स्टूडेंट्स के लिए किसी और के लिए कोई छोटा सा मैसेज देना चाहेंगे? क्या आप हमने क्या कहा है पर सॉरी आपसे कह रही थी कि अगर आपको मिस के बच्चों के लिए और हमारे व्यूअर्स के लिए अगर आपके पास कोई मैसेज हो देने के लिए एंड आल्सो फॉर थीमिस लॉ स्टूडेंट्स. यस इज दिस व्हाट यू सेड? यस वेल मैं यही कहूंगी कि आप लोग का जो प्रोग्राम है दैट इज यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन एक्सटर्नल प्रोग्राम व्हिच इज अ गुड प्रोग्राम, बट आई थिंक मैंने देखा था आपके ही जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हैं, डायरेक्टर हैं जुनेद साहब, ही इज ऑल्सो कंडक्टिंग सिविल लिटिगेशन एंड यू नो क्रिमिनल लिटिगेशन, पाकिस्तानी लॉ की क्लासेस हो ये तमाम. सो आई थिंक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ यू टू अक्वेंट योर सेल्फ विद द पाकिस्तानी लॉ एंड द लीगल सिस्टम ऑल्सो, सो दैट वेन यू एंटर इन टू प्रैक्टिस यू नो के दिस इज एन एरिया ऑफ प्रैक्टिस विच यू रियली लाइक. एंड जैसे मैंने फेस किया था, देयर वाज अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम फॉर मी टू acquaint myself with the Pakistani law system once I had graduated from the this UK law system. So that is something very important. So apni knowledge ko bhi increase karte rahe and just be curious, be
thirsty for knowledge and apna aapko you know politically political knowledge social knowledge and legal knowledge I think just acquaint yourself with that and I have a lot of fun but not a lot of fun that's good advice thank you so much thank you so much thank you for giving us the time yeah thank you Meg thank you for thank